नमस्कार, आप देख रहे हैं सुरभि काऊ फार्म नागौर और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल पर। आज की वीडियो बाबा रामदेव डेयरी फार्म 7cc से विनय सिंह जी के फार्म की। ये गांव 7cc तहसील पदमपुर जिला गंगानगर राजस्थान में स्थित है। बेहतरीन अडर की बनावट आप देख पा रहे हैं। पीछे की तरफ फुल बैक में पैरों से बाहर निकलता हुआ अडर और आगे की तरफ नाभि तक अडर की लंबाई यानी यूरिन मार्ग से लेकर नाभि तक लंबा अडर और उस पर दूर दूर स्पेस वाले सुंदर मुटिया थन। जबरदस्त टीथ सप्लीमेंट आपको दिखाई दे रहा है कि थनों के बीच में 8 से 10 इंच तक गैप मौजूद और थनों की बनावट नायाब। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का अडर और ज़बरदस्त क्वालिटी के थन, शानदार कदकाठी, सुंदर चेहरा मुर्रा, बिना सींगों की HF ब्रीड की बहुत बढ़िया क्वालिटी की ये बछड़ी मिस्टर विनय सिंह जी ने सेल के लिए अवेलेबल करवाई है। मात्र 3 साल की उम्र और मुंह से 2 दांत और अपने फर्स्ट लैक्टेशन में ये बछिया 8 दिन की जनी हुई यानी इसे ब्याए हुए 8 दिन हो गए हैं और इसके नीचे मेल काफ यानी बछड़ा है। बात की जाए इसके मिल्क रिकॉर्ड की तो अभी तक ये 8 दिन की ब्याई हुई है और इसके नीचे 19 लीटर प्लस खीस रेडी है और ये अपने पूरे पीक पर आएगी। तब तक इसके अडर डेवलपिंग और बॉडी स्ट्रक्चर को देखते हुए लगता है कि ये 20 से 21 लीटर के बीच मिल्क निकाल देगी। बात की जाए इसके प्राइस की तो मिस्टर विनय सिंह जी द्वारा इसकी प्राइस 58,000 रुपये डिमांड की जाती है। कोई भी इच्छुक बायर हो तो भाई साहब के फार्म पर विजिट करके उपस्थित होकर 2 टाइम मछली की अपने हाथ से मिल्किंग करके देख परख कर खरीद सकते हैं, या फिर आप फार्म पर उपस्थित नहीं हो सकते तो भाई साहब के कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करके वीडियो कॉल के थ्रू मछली को देख परख कर खरीद सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल करवा दी जाएगी। भाई साहब के फार्म पर हर वक्त 8 से 10 पशु सेल के लिए अवेलेबल रहते हैं। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो और मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हो तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। जो भी भाई आज पहली बार अपने चैनल के माध्यम से ये वीडियो देख पा रहे हैं उन सभी भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आने वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।